नजला जुकाम जो भी इस तरह की बीमारियां हम मौसम की तब्दीली की वजह से सर्दियों में आती हैं, वो बिल्कुल आप 2 टाइम दिन में लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन के रिजल्ट के बाद आप देखेंगे कि जितनी भी बलगम है जो आपकी छाती पे जम जाती है वो क्लियर हो जाएगी, नजला जुकाम आपका खत्म हो जाएगा। हम क्या करेंगे, इसके साथ का एक पैन लेंगे, फिर इसको यहां पे चढ़ाएंगे, 1.5 कप पानी का इसके अंदर शामिल कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरीके से जब तक हमारा पानी गर्म होता है, जो जो चीजें इसमें इस्तेमाल होनी है उसके शार्ट मैं आपको फायदे बता दूं। अदरक जो है वो मैदे की तजाबियत को खत्म करता है। ये जो खुश्क धनिया है ये मेरे पास कुटा हुआ है, ये हमारे पेट में अफारा बन जाता है, उसके लिए बहुत फायदेमंद है। सब्ज इलायची जो है ये खुशबूदार भी होती है, हमारे खाने को भी हजम करती है। हल्दी एक कुदरती एक्सीडेंट है जो जिस्म से इंफेक्शन को खत्म करता है। लौंग इंतहाई ताकतवर चीज है, ये लौंग आप देख रहे हैं इंतहाई ताकतवर चीज है। काली मिर्च जो है एंटी बैक्टीरियल है, इसके अंदर खसूसियात पाई जाती हैं, ये एंटी बैक्टीरियल होती है। दालचीनी एक हर्ब है, एंटी फंगल जो होती है, ये हमारे जिस्म के अंदर सोजिश वगैरह हो जाती है उसको खत्म करती है। गुड़ जो है, गुड़ के अंदर ऐसे मिनरल्स मौजूद हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। सबसे पहले हम थोड़ा सा अदरक ले लेंगे, ये देखें छोटा सा टुकड़ा है ये इस तरह। 1 अदद सब्ज इलायची, 3 से 4 लौंग, काली मिर्च साबित वाली 6 से 7 दाने, दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा। इन सब चीजों को हम कूटेंगे। तमाम चीजों को कूट लिया। अब हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले खुश्क धनिया कुटा हुआ ½ टी स्पून पानी में शामिल कर देंगे। हल्दी 1/4 टी स्पून शामिल करेंगे। गुड़ शामिल करेंगे अपने जायके के हिसाब से, मैं 1 टी स्पून शामिल कर रहा हूं। और साथ में शामिल कर देंगे ये जो हमने मिसाले जितने भी हमने कूटा है ना जिन चीजों को, ये सारे शामिल कर देंगे। 3 से 4 मिनट अच्छे तरीके से बॉयल दिलवाएंगे। आधा कप पानी का खुश्क हो जाए, 1 कप रह जाए। दिमाग को ताकत और सेहत देने वाली रेमेडी हमारी बिल्कुल रेडी है, कहवा हमारा बिल्कुल रेडी है। आप इसको छान लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप इसको क्या कर सकते हैं, सुबह नाश्ते के बाद ले सकते हैं, रात को खाने के बाद 1 कप ले सकते हैं। ऐ कर देने ना बुजुर्ग, खाओ खाओ इंज खत्म सब कुछ इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरीके से देखें।